तो प्रोफेशनल यूट्यूबर्स से लेके बिगिनर्स भी अपनी वीडियोस में साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं, बट फर्क बस इतना है कि हम अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते हैं और दोनों की वीडियो में रात दिन का अंतर आ जाता है। तो आज बिकम प्रो यूट्यूबर विद एआई का 10वां दिन। तो भाई आज मैंने सीखा कि साउंड इफेक्ट यूज़ करो, बट बिल्कुल भर ही मत दो उसमें कि भाई सारी जगह बस साउंड इफेक्ट्स आ रहे हैं। तो भाई ये आपकी आवाज़ को दबाता है, और अगर आपको साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो भाई ये वाला ऐप है, इसमें सारी तरह के साउंड इफेक्ट्स आपको एक ही ऐप में मिल जाएंगे, और ये वीडियो एडिटर भी है, आप इसको जानते हो, बट मैं बताऊंगा जब आपको याद आएगा। तो भाई कमेंट करो, मैं आपको बताऊंगा, आपकी लिंक ही डाल दूंगा आपके डीएम में। तो भाई फॉलो कर लेना। बाय बाय।